नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल टेक्निकल विफुल में। तो दोस्तों, मैं आज आप सभी लोगों के लिए Redmi Note 4 का अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आया हूं। तो दोस्तों, चलिए इस डिब्बे को खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर स्टिकर लगा है। रैम 4 GB और रोम 64 GB, यानी कि रैम इसमें 4 GB की रैम दी गई है और 64 GB की स्टोरेज दी गई है। और दोस्तों, यहाँ पीछे आप देख सकते हैं क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर वगैरह सब है। 625 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और 5.5 इंच की फुल एचडी डिस्प्ले है और 13 मेगापिक्सल का पीडीएफ वाला रियर कैमरा है और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है दोस्तों। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट आपको मिल जाता है। मेटल बॉडी है। और दोस्तों, आपको 4000 mAh और 4100 mAh दो टाइप में आपको लिथियम आयन पॉलीमर बैटरी मिल जाएगी। और दोस्तों, आपको यहाँ पे MIUI के तहत आपको एंड्रॉइड बेस्ड ओएस मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे मैं MIUI 9 में इसको अपडेट कर चुका हूँ दोस्तों, तो मैं आपको अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ। ये मैंने फ्लिपकार्ट से ली थी, तो मैंने इसको पहले ही अनबॉक्स कर दिया है। तो मैं आप सभी लोगों के लिए दूसरी बार ये वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये रहा मोबाइल 64 GB वेरिएंट Redmi Note 4 का, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों, मैं उसको आपके सामने पावर ऑन करता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे MI का लोगो आ चुका है यहाँ पे। और ये MIUI 9 में अपडेट हो चुका है, इसलिए बहुत ही फास्ट ये बूट हो जाएगा दोस्तों आपके सामने। जैसे कि दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा लॉक स्क्रीन आ गया है। यहाँ पे मैं ऑलरेडी फिंगरप्रिंट सेट कर चुका हूँ दोस्तों, तो मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट मेरा लगाता हूँ। ये फर्स्ट टाइम बूट है, इसीलिए फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा। मैं आपको और एक बार करके दिखाता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, लाइट ऑफ है। मैं फिंगरप्रिंट अपना लगाया तो ये खुल गया दोस्तों आपके सामने। और दोस्तों, आपको आप देख ही चुके होंगे कि ये फोन कैसा है और ब्लैक कलर में कितना अच्छा लुक आ रहा है इसमें दोस्तों। तो दोस्तों, यही यही सब था अनबॉक्सिंग में। तो दोस्तों, आपने देख लिया होगा अनबॉक्सिंग वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को रेड कलर का सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, मेरा वीडियो समाप्त होता है। मिलेंगे अगले वीडियो में।